सैमसंग गूगल टेक्नोलॉजी 6.2 kg। सुबह हम चालू करेंगे। स्टार्ट बटन काम नहीं कर रहा है। खाली पावर बटन काम कर रहा है, बाकी स्टार्ट बटन काम नहीं कर रहा है। प्रॉब्लम इस पीसीपी। ये है सैमसंग मोबाइल का सर्किट। पावर बटन, स्टार्ट बटन काम नहीं कर रहा है। प्रॉब्लम पीसीपी। हम पीसीपी देंगे रिपेयरिंग करने के लिए। उसके बाद रिपेयरिंग करके आने वाला है। इसके बाद हम कैसे दिखाएंगे। अभी हम इसके हर एक पार्ट को चेक करेंगे। इनलेट वाल्व, मोटर और डीए। ये ब्लैक और येलो कॉमन है, और ये जो बीच का जो वायर है वाइट, वो मेन सप्लाई है। मेन कोड से आया हुआ ये दोनों वायर है, वाइट और ब्लैक। और येलो पूरे मोटर में, इनलेट वाल्व में घूम के गया हुआ वायर है। तो इसको हमने जंपर मारा है, और वाइट से हम चेक करेंगे हर एक सप्लाई को। ये दो मोटर है, ब्लैक आपका डी है और ब्लू आपका इनलेट वाल्व है। हम चालू करेंगे। देख सकते हैं ये मोटर। क्लॉकवाइज, अभी एंटी क्लॉकवाइज। ये आपका एंटी क्लॉकवाइज। रेड और ब्लू आपका मोटर है। ये आपका ड्रेन मोटर है, ब्लैक। अभी ये इनलेट वाला ब्लू वाला। अभी हम इसको स्पिन करेंगे। अभी हम स्पिन चेक करेंगे। ब्लैक में हमने वायर कनेक्ट कर दिया है। मेन सप्लाई और एक वायर हमने रखा है। चालू करेंगे इसको, और इस वक्त हम स्पिन। दो मिनट रुको। ड्रेन मोटर ऑपरेट हो चुका है। ये स्पिन। तो इस तरह से हम सारे प्रोडक्ट को चेक कर सकते हैं। इनलेट वाल्व, हमने सारे प्रोडक्ट को चेक किया। मोटर ओके है, इनलेट वाल्व ओके है, ड्रेन मोटर ओके है। पीसीबी में इसमें प्रॉब्लम था, जो हमने अभी दिया है रिपेयरिंग करने के लिए। ऐसे रिपेयरिंग होगा, फिर हम इसको कनेक्ट कर देंगे। थैंक यू एंड गॉड ब्लेस यू।